कोडीन कब से पकड़ा गया है? अपने यहाँ कितनी बड़ी संख्या में खेप पकड़ी गई, क्या कीमत है उसकी? देखिए, इंटेलिजेंसिया सूचना पर जो है एंटी नारकोटिक्स ड्रग्स टीम्स आगरा जोन की और स्थानीय पुलिस थाना अलीगंज के द्वारा जो है कल छापेमारी के दौरान एक अलीगंज में गोदाम से 47 पेटी कोडीन सिरप की बरामदगी की गई है, जिसकी कीमत लगभग 25 लाख तक के करीब है। और उसके जो वहाँ पर जो भी कार्य करने वाले रहे गोदाम मालिक और कुल मिलाकर के 4 आरोपी जो है इसमें गिरफ्तार किए गए हैं। और जिस व्यक्ति ने ये माल उठाया था उस व्यक्ति का वो व्यक्ति इस समय यहाँ नहीं है, फरार चल रहा है, जिसके लिए जो है हमारी टीमें दबिश दे रही है। और पूछताछ में ये भी इतना है कि यहाँ पर माल जिस वाहन के माध्यम से आया था उसका भी पता चल चुका है। शीघ्र ही उस वाहन की बरामदगी और उस ड्राइवर की गिरफ्तारी के बाद इतना खुलासा हो जाएगा कि माल किस जगह से उठाया गया था और कहाँ पर लाया गया था। और अभी तक सप्लाई की चेन यहाँ से 3-4 पेटी नहीं है, तो यहाँ पे अब जो पकड़े गए गोदाम वाले का कहना है कि जो मुख्य अभियुक्त का था वो ठीक यहाँ गया है, लेकिन ये निश्चित है कि कहीं कहीं जो है माल भेजा गया है। बाकी माल बरामद हो गए हैं, जो कि अभी कल की कार्रवाई है और आज जो है 24 घंटे के अंदर न्यायालय में प्रस्तुत करना होता है। तो उतनी विस्तृत पूछताछ जो है उसमें नहीं हो पाई है, जितनी पूछताछ है उसके आधार पे हम लोग अपनी अतिरिक्त रणनीति बना रहे हैं। और सर्विलांस टीम, एसओजी की टीम और जिले की जो क्राइम डिटेक्शन की अच्छी टीम में है उनकी 3 टीमें हम बना करके जो है विभिन्न मकसदों से उनको आगे के लिए भेज रहे हैं, ताकि जितना जल्दी से जल्दी हो सके इस मामले का जो है पूरी तरीके से अनावरण किया जाए। और ये अभी प्रथम दृष्टया ये पता चल पाया है कि माल कहाँ से एटा तक पहुँचा और इसके पीछे मुख्य आरोपी कौन है? देखिए, यहाँ एटा के तो मुख्य आरोपी का पता चल गया है कि जो आरोपी है वो कौन है और लाया है। उसका पुराना इतिहास भी रहा है, अवैध जो है शराब वगैरह बेचने का भी, तो उसका तो पता चल गया है। लेकिन अभी ये इतना नहीं बता पाए हैं कि ये माल कहाँ से उठाए थे और कहाँ को आया। वाहन का पता चल गया है, शीघ्र ही टीम गठित कर भेज रहे हैं। वाहन के चालक को गिरफ्तार करने के बाद इस चीज का खुलासा हो जाएगा किस जगह से एक्चुअल में माल उठा और एक्चुअल